हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल सुपर आलम टेक्निकल में। दोस्तों आज का वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप किस तरीके से कुरियर के ज़रिए मेरे पास मोबाइल भेज सकते हैं और उस मोबाइल को बिल्कुल गारंटी के साथ सही करा सकते हैं। दोस्तों ये इस वीडियो में मैंने दिखाया है कि मेरे पास कुरियर किस तरीके से आता है और मैं उसको किस तरीके से वीडियो बना के खोलता हूँ। उसके बाद मैं किस तरीके से प्रॉपर तरीके से उसका मोबाइल का ग्लास चेंज करता हूँ। जो भी उसमें प्रॉब्लम होती है मैं उसको प्रॉपर तरीके से उसका सॉल्यूशन करता हूँ। फिर उसके बाद मैं उसकी पैकिंग करके किस तरीके से आपको डिलीवर करता हूँ, वो चीज़ मैंने डिटेल से दिखाया है। दोस्तों वीडियो बनाने का मकसद यही है कि आप कुरियर के ज़रिए बेफिक्र होकर मेरे पास मोबाइल भेज सकते हैं और उसका काम गारंटी के साथ करा सकते हैं। दोस्तों अगर आपको मुझसे मेरा नंबर चाहिए तो मेरे इंस्टा आईडी सुपर आलम टेक्निकल के नाम से है। मैंने वहाँ अपना नंबर, डिटेल, सब कुछ एड्रेस वगैरह डिटेल से डाल रखा है। आप मेरी इंस्टा आईडी पे जाओ, इंस्टा आईडी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। दोस्तों आप वहाँ जाओ, वहाँ पर आपको उससे आइडिया हो जाएगा कि मेरी प्रोफाइल किस तरीके की है, आपको फुल डिटेल में आइडिया हो जाएगा। तो दोस्तों आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज करो, व्हाट्सएप पे आप मुझे अपने मोबाइल की फ़ोटो और वीडियो बना के भेजो, जिससे कि मुझे आइडिया हो जाए कि आपके मोबाइल में प्रॉब्लम क्या है। उस हिसाब से मैं आपको बिल्कुल वाजिब प्राइस बताऊँगा दोस्तों, जिससे कि आप अपना काम आसानी से करा सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर देना। जो हमारे चैनल पर नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
है।